बहुत तेज हो रही है, थोड़ी देर यहीं पे रुक जाते हैं। सारे के सारे हम लोग भीग गए। अखिलेश बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं रुकना है। ये कदम अब हरिद्वार जाकर ही रुकेंगे, चाहे बारिश आए, तूफान आए, कुछ भी आए। जब हम लोग कांवड़ यात्रा पर निकल चुके हैं तो ये कदम हमारे अब नहीं रुकेंगे। ये बारिश और आंधी तूफान भी हमारे कदम नहीं रोक सकती। चलते रहो और प्रेम से बोलो, जय बोलेगी, बम बोलेगी। अखिलेश मोदी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। जब हम लोग घर से कांवड़ यात्रा पर निकल चुके हैं, अब चाहे कितनी भी बारिश हो, चाहे आंधी आए, चाहे तूफान आए, हम नहीं रुकेंगे बिल्कुल भी। अब प्रेम से बोलो, बम बोलेगी। और भाइयों को वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।